आज हम लोग का है तीसरा दिन। और पहले दिन तो हम लोगों ने वीडियो बनाया था, दूसरे दिन ये मेरे रूम में ही खो गई थी, या मतलब छिप गई थी। ये इधर ये अब काफ़ी ठीक हो गई। और इधर आ यार, बहुत पहले काटती रही थी, अब बहुत तेज काट रही है। इधर आओ। और इसको आज हम लोग उड़ाने की कोशिश करेंगे। इसका पैर देखो, ये ख़त्म है पैर, ये सूख गया इसका। और हम लोग इसको आज उड़ा के देखेंगे। अरे उड़ तो रही है, लेकिन तो ये भाग जा रही है ना। अरे आराम से। अब ये उड़ने की कोशिश कर रही है, अब इसको हम लोग ट्रेनिंग देंगे उड़ने का, नहीं तो ये भूल जाएगी तो गड़बड़ हो जाएगा। मेरा दोस्त बता रहा था कि ये भूल भी सकती है, तो हम लोग इसको उड़ाने की कोशिश करेंगे, नहीं तो ये हमेशा ज़मीन पे रहेगी। तो कहाँ गई? और ये ना ही उड़ना चाहती है, ना ही किसी से मिलना चाहती है। देख रहे हो ये किस तरह से दुखी है पेड़ के अंदर, ये निकल भी नहीं रही है। इसको बस अकेले रहना है। इसको अपन मम्मी पापा पास जाना है, लेकिन इसकी मम्मी पापा मिलेंगे तब ना ले जाऊंगा। उड़ लेगी तो अपने आप चले। मत यार मत यार, निकल जा। वह दिमाग खराब होता है बस। तो उड़ेगा ही बा, तो बस छोड़ दे, मैं ही जब तक मर जाइबू। इसको हम लोग खाली जगह पे उड़ाएंगे, नहीं तो ये भाग जा रही है पेड़ों के अंदर छुप जा रही। भाई काटना मत। चल इस पे खड़ा हो, अब उड़। उड़, उड़ने का शौक है ना तुझे, उड़। बस इसको लग रहा है यार ये चिड़िया के बच्ची नहीं हो रही थी, मतलब इस पैरों की बस छिप रही है। इसका पैर देखो, एक ही पैर पे ये खड़ा हो रही है। इसको उड़ाने की कोशिश करेंगे। उड़ जा। अब काफ़ी अच्छा हो गई है, उड़ रही है। आज तीसरा दिन है मेरे पास इसका, और इसके पहले ये मेरे दोस्त के घर रही थी। तो अब देखते हैं हम लोग कितने दिन में ये उड़ने का सीख लेती है और ये उड़ जाती है। अरे काट रही है यार, इसको छूने भी नहीं दे रही है। ठीक है भाई, ठीक है ठीक है। बहुत गुस्सा है ये, बहुत गुस्सा है ये। सोच रही है मैं इसको कैद करके रखा हूँ ना, लेकिन तो मेरी मजबूरी है, छोड़ दूंगा तो मर जाएगी। जब ठीक हो जाएगी तो मैं इसको ऐसे ही छोड़ दूंगा। चलो तब अब हम लोग थोड़ा एक्सरसाइज कर लेते हैं। तुम्हारा एक्सरसाइज हो गया।